हेलो फ्रेंड्स, गीतास किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पालक के पकौड़ों की कढ़ी बनाना सिखाऊंगी जो बहुत कम समय में बन जाती है। उसकी सामग्री इस प्रकार है। एक कटोरी हमने बेसन लिया है, इसमें हम अपनी कढ़ी और पकौड़े दोनों बनाएंगे। आधा चम्मच हमारा जीरा है, आधा चम्मच हमारी मेथी है। एक कटोरी हमने ऑयल लिया है, सरसों का तेल है। इसमें हम अपने पकौड़े भी बनाएंगे और कढ़ी भी बनाएंगे। आधा चम्मच हमारी देगी मिर्च है, आधा चम्मच हमारी कसूरी मेथी है और एक चम्मच मैंने आलू की सब्जी का मसाला लिया है। 2 चम्मच हमारा बड़े वाला धनिया पाउडर है, आधा चम्मच हमारी हल्दी है, 1 चम्मच हमारी लाल मिर्च है, 1.5 चम्मच हमारा नमक है और 2 चुटकी मैंने पकौड़ों के लिए खाने का सोडा लिया है। एक बड़ी कटोरी मैंने पालक लिया है जो मैंने धो के अच्छे से काट लिया है। 1 लीटर मैंने मट्ठा लिया जो थोड़ी खट्टी है। छोंक के लिए हमने एक बड़ा प्याज, 4 हरी मिर्च, बड़ा टुकड़ा अदरक का, 4-5 कलियां लहसुन की लिए और अपनी कढ़ी को सजाने के लिए हमने बड़ी वाली मिर्ची ली है जो मैं छोंकूंगी। लहसुन आपकी मर्जी, आप नहीं खाते तो मत डालिए। ये मैंने अपने चावल भिगो दिए हैं आधे घंटे के लिए। 1 गिलास चावल है ये। आइए अब हम अपनी कढ़ी का घोल तैयार करते हैं। अब मैं आपको कढ़ी का घोल तैयार करना सिखा रही हूँ। ये मैंने 1 लीटर खट्टी मट्ठा ली है। इसको मैं अपने बर्तन में डाल दूँ और कढ़ी जल्दी बनाने के लिए हमेशा बड़े बर्तन का यूज़ करें। अब 1 लीटर कढ़ी में 1 लीटर छाछ में हम 2 चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन डालने का तरीका बता रही हूँ मैं आपको। ये 2 से 2.5 चम्मच मैंने बेसन ले लिया है। इसमें हम अपने मसाले डालेंगे। हमने अपनी मिर्च डाल ली है, धनिया और हल्दी। नमक हम बाद में डालेंगे। नमक हम बाद में डालते हैं तो हमारी कढ़ी बिल्कुल चिकनी बनती है, बहुत अच्छी बनती है हमारी कढ़ी। अब ये हमने बेसन और अपने मसाले लिए हैं, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। ऐसे घोल बना के बेसन डालने से हमारी कढ़ी में बेसन जो इकट्ठा हो जाता है, गांठें जो पड़ जाती हैं वो नहीं पड़ती। अब अपने अपना बेसन घोल लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे हम। ये जल्दी कढ़ी बनाने का तरीका है। देखिए हमारा बेसन घुल गया है, इसमें एक भी गांठ नहीं है। इस घोल को हम अपने बेसन में डाल देंगे, मट्ठा में डाल देंगे हम अपने। एक लीटर हमारी मट्ठा है तो 1 लीटर ही हम पानी डालेंगे। हमने अपनी कढ़ी गैस पर रख दी है। इसको कंटिन्यू हम जब तक इसमें हल्का सा उबाल ना आ जाए कंटिन्यू चलाएंगे ताकि हमारी कढ़ी नीचे न लगे। और हमेशा जल्दी कढ़ी बनाने के लिए बड़ा बर्तन लीजिए। अब हम अपने पकौड़ों का घोल तैयार करेंगे, इधर कढ़ी भी हम चलाते रहेंगे। अब हम अपनी पकौड़ियों का बैटर तैयार करेंगे। ये बेसन ले लिया है मैंने, उस 1 कटोरी बेसन में से 2.5 चम्मच हमने कढ़ी के लिए लिया था, बाकी हम पकौड़ियाँ बना रहे हैं। ये पालक और थोड़ी सी मैंने इसमें हरी मिर्च काट ली है, थोड़ी सी। आपको पसंद ना हो तो नहीं डाल सकते आप। ये 2 चुटकी जो मैंने खाने का सोडा लिया था ये हम अपनी पकौड़ियों में डालेंगे। आधा चम्मच से भी कम हम अपना नमक डालेंगे। बिल्कुल लाइट, थोड़ी सी बिल्कुल देगी मिर्च अपने पकोड़े के कलर के लिए। हम अपना बैटर तैयार करेंगे। एक तरफ हमने अपनी कढ़ाई चढ़ा दी है,
पकोड़े तलने के लिए। हमारा तेल गरम हो रहा है। सरसों के तेल में ही पकोड़े बनाने हैं हमें। और थोड़ा टाइट हाथ से हमें अपने पालक को थोड़ा मैश करना है ताकि हमारे पकोड़े स्मूथ बने, सॉफ्ट बने बिल्कुल। जैसे हम आटा गूंथते हैं ऐसे ही गूंथना है हमें। और 5 मिनट के लिए हम अपने पकोड़े का घोल तैयार करके एक तरफ रख देंगे। उससे हमारे पकोड़े बहुत अच्छे बनेंगे। थोड़ा सा पानी और डालेंगे हम। थोड़ा सा पानी और डालेंगे। और ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना हमें, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा। देखो ऐसे। आपको लगे आपके पकोड़े फट रहे हैं तो आप थोड़ा सा बेसन और डाल सकते हो। हमारा पकोड़ी का बैटर तैयार हो चुका है और हम अपने पकोड़े तैयार करेंगे। हमारा ऑयल भी गर्म हो गया है। आप छोटे बड़े जैसे दिल करे वैसे बना सकते हैं। मैंने अपना बेसन छान लिया था और अपनी मट्ठा भी छान ली थी। गोल्डन कलर के हमें अपने पकोड़े बनाने और साथ में अपनी कढ़ी भी चलाते रहना है। जब हमारी कढ़ी में थोड़ा सा उबाल आ जाएगा तब हम अपनी कढ़ी में नमक डालेंगे। अब अपनी गैस को थोड़ा सा तेज कर देंगे और गोल्डन पकोड़े बनाने हैं हमें। और इधर हम अपनी हमारी कढ़ी गरम गोल्डन ब्राउन पकोड़े बनाने, इधर हम अपनी कढ़ी चला रहे हैं और तेज गैस पे ही हम अपनी कढ़ी बनाएंगे। बड़ा बर्तन लेने से हम तेज गैस पे कढ़ी बना सकते हैं और हमारी कढ़ी 20-25 मिनट में तैयार हो जाती है। हमारे पकोड़े तैयार हैं। हमें ज़्यादा इनको ब्राउन नहीं करना। इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए हमारे पकोड़े तैयार हैं। इधर हमारी कढ़ी में भी उबाल आ गया है। देखिए। और लगातार 15 मिनट तक हमें अपनी कढ़ी को तेज गैस पे उबालना है और फिर उसके 5-7 मिनट हमें मंदी गैस पे बनाना है। तो हमारी कढ़ी 20-25 मिनट में तैयार हो जाएगी। अब इसमें हम अपना नमक डाल रहे हैं। हमेशा कढ़ी में जब उबाल आ जाए तभी नमक डालना चाहिए। अब हमारा कढ़ी का वेट करते हैं हम उबलने के लिए। अब हम अपने उसी तेल में छोंक तैयार करेंगे, लेकिन ये तेल ऑयल ज़्यादा है तो इसमें से हम कम कर लेंगे। अब हम अपनी मेथी और जीरा डालेंगे। अपनी गैस को थोड़ा मंदा कर लेंगे। अब हम अपना जो प्याज कटी हुई थी और अदरक प्याज लहसुन कटे हुए थे वो सब अपने मसाले डाल देंगे। पहले हम अदरक लहसुन और हरी मिर्च डालेंगे। इसको भूनते ही फिर हम अपनी प्याज डालेंगे। इसको अच्छे से भूनेंगे। गोल्डन होने तक हम अपनी प्याज भूनेंगे और अपनी कढ़ी को बराबर चलाते रहेंगे हम अपनी। और तेज गैस पे ही हमें कढ़ी उबालनी है।
जब कड़ी को उबलते हुए 10 मिनट हो जाएं तो फिर हम अपने पकोड़े डालेंगे इसमें, ताकि पकोड़ों के अंदर तक कड़ी चली जाए। इधर हमारा मसाला तैयार हो रहा है। हमारी प्याज लगभग भून चुकी है। अब हमने जो आलू की सब्जी का मसाला लिया था वो डालेंगे हम अपना। और जो हमने कसूरी मेथी ली थी वो भी डालेंगे हल्की सी भूनने के लिए। अब इस मसाले को हम अपनी कड़ी में डालेंगे। हमारी कड़ी इधर 10 मिनट हो गए हैं हमारी कड़ी को उबलते हुए। अब हम इसमें अपने पकोड़े डालेंगे। जब 5-7 मिनट तक हमारी कड़ी उबल जाएगी तब हम इसमें अपना भुना हुआ मसाला डालेंगे। अब हम अपना मसाला डालेंगे जो हमने प्याज का भुना था, और लास्ट में हम अपनी देगी मिर्च थोड़ी सी फ्राई करके ऑयल में तब डालेंगे। नमक अपने स्वाद अनुसार देख लेंगे। अब हमने उसी कढ़ाई में 2 चम्मच तेल उसी तेल में से ले लिया है। इसमें हम अपनी देगी मिर्च भूनेंगे, और जो मैंने अपनी मिर्चें काटी थी, ये तीखी वाली मिर्च नहीं है, वो हल्की सी भूनेंगे। इससे हमारी कढ़ी बहुत सुंदर और स्वादिष्ट होगी। और मैंने 1 कटोरी तेल लिया था, आधी कटोरी हमारा बच गया है। अब हम अपनी मिर्च डाल रहे हैं। अब इसके साथ ही हम अपनी देगी मिर्च डाल देंगे और गैस बंद कर देंगे, ताकि हमारी देगी मिर्च काली ना पड़े। और जब हमारी कड़ी पक जाएगी तो हम इस छोंक को हम ऊपर से डालेंगे। ये देखिए हमारी कड़ी तैयार है। 25 मिनट में हमारी कड़ी तैयार हो गई तेज गैस पे। और जो मैंने छोंका तैयार करा था वो मैंने अपनी कड़ी के ऊपर डाल दिया, और जो मिर्चें हमने तली थी उसके साथ वो हमने इसके ऊपर रख दिए। ये मैंने 1 सीटी में चावल बनाए हैं। और आपको हमारी कड़ी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए, और अपने कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। थैंक यू।